अस्सलाम वालेकुम मेरे YouTube फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम अगेन इजाज़ व्लॉग USA की तरफ से। उम्मीद आप सब लोग खैरियत से होंगे और ठीक ठाक होंगे, और हम भी बिल्कुल ठीक हैं। और हमारा दिन बहुत अच्छा जा रहा है। अभी हम ग्रोसरी करके आए हैं और जनाब आपको एक वीडियो शेयर करना था, बड़ा ज़बरदस्त किस्म का। हम आजकल बहुत बिजी चल रहा है काम, आपको पता है, घर लाइफ। तो क्या होता है कि अमेरिका में जो घर होते हैं इनके साइडिंग होती है, साइडिंग बोलते हैं, साइड की जो पट्टी होती है। तो ये क्योंकि ये घर लकड़ी के होते हैं, ये घर जो लकड़ी के होते हैं, इसको लकड़ी को पानी से बचाने के लिए ये लोग एक प्लास्टिक की चीज़ लगाते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें, ये प्लास्टिक की एक चीज़ है जो यहाँ लगी हुई है और ये फंसी हुई है। देखें कैसे लगे हुए हैं ये देखें, ये प्लास्टिक है। ये एक पीस है यहाँ से लेके और लंबा पीस है ये पूरी घर की जो है साइडिंग पे इसको कवर करते हैं। देखें, ताकि लकड़ी बची रहे, इसके अंदर इंसुलेशन होती है कपास की, वो बची रहे। तो ये है प्लास्टिक की होती है। इसके ऊपर क्या होता है, जब मौसम के साथ साथ बारिशें होती हैं, काई लगती है, हवा चलती है, डस्ट पड़ती है, तो इसके ऊपर हरी हरी काई हो जाती है। तो आज हमने वो घर धुलवाया है बाहर से, इसको हम पावर वॉश बोलते हैं। तो ये सारा पावर वॉश हुआ है। ये बंदा जो है देखिए, इस सीढ़ियों पे साबुन लगा रहा है। अभी देखिए कितनी गंदी है, मैं आपको दिखाऊंगा जब ये साफ़ हो जाएंगी। ये देखिए जी, मेरे समर की पौधे हैं जो मैंने लगा रखे हैं। इसमें मैं आपको बताऊंगा क्या क्या चीज़ें हैं। अभी यहाँ पर भी धोना है सारा, ठीक है। तो ये सामान सारा ऐसे फैला हुआ है अभी, लॉन पीछे वाला। तो ये पूरी साइडिंग उन्होंने धोई आज सारी बाहर से। यहाँ पे बड़ा गंदा पहले हुआ हुआ था सारा कुछ ना। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसी मशीन है, कैसा पावर होता है, पानी का पावर प्रेशर कितना होता है। ये देखिए, ये बंदा लगा हुआ है और अब ये बंदा देखिए ऊपर जा रहा है, आपको दिखाते हैं। ये पावर वॉश हो रही है, तो पावर वॉश होते हैं जैसे गाड़ियाँ चलती है पाकिस्तान में, गाड़ी से। ये सब फेंकने वाला सामान है, ये फेंकवा देंगे सबसे। साइकिलें पुरानी है बच्चों की। और आप लोग सुनाएं, आप लोगों के क्या हाल चाल हैं, कैसी सेहत तबीयत, आप लोग मेरे व्लॉग कैसे एंजॉय कर रहे हैं। थैंक यू सो मच। मेरे व्लॉग देखते हैं आप लोग, इन्फॉर्मेशन मिलती है आप लोगों को, थोड़ी बहुत इंटरटेनमेंट भी मिलती है थोड़ी सी, और आप लोगों की मोहब्बत की आप लोग मेरी बातें, मेरी बकवास सुनने के लिए आ जाते हैं। तो आप लोग सुनाएं, आप लोग की ज़िंदगी कैसी चल रही है, आप लोगों की दिन ईद कैसे गुजरी। आप इतने दिनों के बाद आप लोगों से मेरी मुलाकात होती है अब तो कोशिश मैं करूँगा कि मैं कुछ स्केड्यूल बनाऊँ और लाइव भी करूँ। मज़ा आता है दोस्तों में लाइव करने का, गप्पे मारने का अपना एक मज़ा होता है। ओह, तो मैं असल में साथ सामान उठाता फिर रहा हूँ, ताकि जो है ना, यहाँ पे जब वो पावर वॉश मारे तो उनको कोई रास्ते में कुछ चीज़ों को उठानी ना पड़े, बुरा लगता है ना। वैसे भी मेरी कोशिश होती है कि मेरे घर में कुछ बिखरी। तो ये आज एडवर्टाइज हो रही है माउंटेन ड्यू की। आज माउंटेन ड्यू की आपको भी पिया करें, अच्छी है, सेहत के लिए बहुत अच्छी है। अच्छी नहीं है, मैं बाहर गया था तो मुझे प्यास लगी थी तो मैंने अपने लिए ली थी। और hi friends, I'm sharing today a power wash my house outside. It's very different in other countries. Usually you guys paint your house and put the tiles on the walls, but in America it's different. They put the shield around the house and they which covered the wood pieces, you know, like wood actually basically walls. So I'm doing this job after a very long time because with no time. Number one, the weather was cold. Number third, I cannot find the right person to be, because this is a very expensive job. Wash your house is a very expensive job because they charge you way too much money. But this guy is very reasonable and he's working my neighbor's house, so I decided to let him work in my house as well. So once this kind of job you need once or 3 years, 3 to 4. It depends like how the weather is and how the outside looks like. If your house is dirty, then right now I have his number now, so whenever if I need him anytime, I can just call him and like, hey, come and clean my house and this and that. Anyway, so this is kind of information video for you guys as well, and it's something new for you. Maybe
if you are living in other countries, you never have been experienced this kind of things, you know, like how we are living in America. So sometimes what happen, like if you are living in decent community, it's like very important for you to keep your house clean and maintain like environment, you know, the summer part, because right now I'm going to clean wash my deck actually, and then after that we rearrange everything, and then I will show you how the new arrangement look like. And I hope you're gonna like that setting, because like right now, I mean, you probably saw my other videos how the sofas are, where the outside seating arrangement is. Now I'm going to change it a little bit, because I want change. I want something different. I want something new in my life. I want to be like something like what they call fun and like kind of interesting thing in my life. I don't like boring life. I don't like boring people. I want something changed. Constantly things need to be changed in my life. So long story short, तो बहुत अच्छा मौसम है आज, बहुत लोग घूम रहे हैं. Weather is very nice. People are walking around. It's nice outside. Very nice breezing, nice weather, and I'm so excited about my plants. Look at this is my plants. I have a cantaloupe, I have a watermelon, I have cucumbers, I have tomatoes, I have what they call different plants. I don't know what other things are. तो अभी ये पौधों की ट्रिमिंग अभी तो नहीं करवाएंगे, थोड़ी सा कुछ दिनों में करवाएंगे, क्योंकि इनका भी कोई मौसम होता है मेरे ख्याल में. ये इनका ट्रक खड़ा हुआ है सामने, और अभी ये देखिए सामने की वॉशिंग शुरू है यहाँ पे फ्रंट ऑफ द हाउस. और जब ये ब्रेक धुलेंगे ना, लाल लाल कितनी खूबसूरत निकलेंगे, आप लोग अंदाज़ा भी नहीं कर सकते हैं. और ये बंदा खड़ा हुआ है, ये मेरे बेटे का रूम है, जिसमें मेरे सन मेरी गाड़ी खड़ी है. भूलेगा के बाद फिर वो पीछे जाएंगे, पीछे पैटियो सफाई करवा रहे हैं. तो हम लोग, मैं तो बहुत खुश हूँ कि मेरा घर बाहर से भी साफ़ हो रहा है. जैसे अंदर से साफ़ होता है, ऑर्गेनाइज होता है, इस तरह बाहर से भी आज साफ़ हो रहा है. तो मैं बहुत खुश हूँ. तो फ्रेंड्स, ये था हमारी, मैंने आपको दिखाया जैसे, देखिए मैंने ये सारी सेटिंग वापस कर दी है, और ये सारे पौधे मैंने ऐसे वापस रख दी हैं. ये सारी सेटिंग हो गई, सब धुल गया सारा, आगे पीछे से सारा धुल गया. और ये पौधे हैं, देखिए कितना साफ़ हो गया. पहले भी आपने देखा होगा, बिफोर एंड आफ्टर. देखिए कितना साफ़ सुथरा हो गया, सारी मिट्टी धुल गई पावर वॉश से. तो ये है फ़ायदा पावर वॉश का, पूरा घर साफ़ हो गया हमारा बाहर से. तो ये मैं आपके सामने आ गया दोबारा से, तैयार होके आपके सामने जाना है कहीं पर. तो ये है जनाब मेरा आफत. बहुत अच्छा सा लग रहा है ना, कितना अच्छा लग रहा है ना मैं, कितना अच्छा लग रहा है ना मैं, स्मार्ट लग रहा हूँ. वाह नाइस. तो एनीवे, तो जनाब ये था मेरा आज का व्लॉग पावर वॉश का, और उम्मीद आप लोगों को अच्छा लगा होगा. समथिंग कुछ डिफरेंट था आप लोगों के लिए, और हमारे लिए भी डिफरेंट था. हमने भी फर्स्ट टाइम करवाया ये, और अच्छा लगा हो तो ज़रूर बताइएगा. और कहते ना कि सफाई निस्फ़ ईमान है, तो हमें अपने ईमान की हिफाजत करनी चाहिए. और मेरे व्लॉग इस तरह देखते रहिए. सपोर्ट माई चैनल, माई वीडियोज़, एंजॉय माई वीडियोज़. थैंक यू सो मच. तो देखिए मेरा पौधा कितना खूबसूरत लग रहा है. इंडोर प्लांट्स, मनी प्लांट्स. ये देखिए यहाँ से ऐसे आ रहा है माशाल्लाह. ये देखिए मेरा प्यारा सा पौधा, ये है मेरा बेबी पौधा. तो दुआ में मोहब्बत में याद रखिए. थैंक यू सपोर्टिंग इजाज़ व्लॉग USA. अल्लाह हाफिज़, बाय.